हेलो दोस्तों, आज है मेरा डेयरी फार्म शुरू करने का 14वां दिन। पिछले कल बैक साइड में ड्रेनेज सिस्टम कंप्लीट करने के बाद आज हम बाकी का बचा खुचा काम शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम बाहर एक कैबिन बनाएंगे। साथ ही गाय के लिए चारे के लिए खाने का स्पेस बनेगा और अंदर सीलिंग का काम शुरू करेंगे। अब कुछ ही दिन बाकी, जल्द ही हम शुरू करेंगे अपना डेयरी फार्म। आप भी हमारी इस जर्नी में बने रहें हमारे साथ। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। इंस्टाग्राम वाले फॉलो ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए धन्यवाद गाइस।